ब्रदर्स टेक्निकल इंस्टीट्यूट से मैं देवेश खाड़े। हमारे इंस्टीट्यूट में होम अप्लायंसेस रिपेयरिंग एंड मेंटेनेंस का ट्रेनिंग कोर्स हमारे यहाँ पे कंडक्ट किया जाता है, जिसमें एसी, फ्रिज, वॉशिंग मशीन, ओवन, चिमनी, गीज़र, वाटर प्यूरीफायर और गैस स्टोव, इसका रिपेयरिंग एंड मेंटेनेंस का कोर्स हम कंडक्ट करते हैं। वैसे ही हमारे इंस्टीट्यूट में होम अप्लायंसेस में लगने वाली पीसीबीज, मतलब एसी की पीसीबी, फ्रिज की पीसीबी, वॉशिंग मशीन की पीसीबी, ओवन की पीसीबी, चिमनी की पीसीबी और इंडक्शन की पीसीबी कैसे रिपेयर किया जाता है, हमारे इंस्टीट्यूट में इसका भी ट्रेनिंग कोर्स हम कंडक्ट करते हैं। अगर आप आपका ड्रीम जॉब ढूंढ रहे हैं तो आप हमारे साथ में होम अप्लायंसेस रिपेयर टेक्नीशियन पार्टनर बन करके काम कर सकते हैं। और ब्रदर टेक्निकल इंस्टीट्यूट आपको स्किल सीखने का मौका देता है और उसी के साथ साथ काम करने का भी अवसर आपको प्राप्त कराता है। हमारे इंस्टीट्यूट के माध्यम से आपको हम 100% जॉब गारंटी देते हैं। इसके संदर्भ में अगर आपको डिटेल जानकारी हमसे चाहिए तो आप व्हाट्सएप के जरिए हमसे इसकी डिटेल जानकारी ले सकते हैं। तो आइए हमारे साथ जुड़िए, सीखने का मौका प्राप्त कीजिए और कमाने का भी मौका प्राप्त कीजिए। धन्यवाद। आज हम ये देखेंगे इस पीसीबी में प्रॉब्लम क्या है। अभी हो कैसा रहा है, जैसे ये नॉन इन्वर्टर एसी की पीसीबी है, इसमें टेक्नीशियन ने नया मोटर भी चेंज कर दिया है। नया मोटर चेंज करने के बाद में जो पुराना मोटर होता है, पुराना मोटर निकालने के बाद में विदाउट लोड जब इसे चला रहे हैं तो पुराना मोटर भी आवाज़ नहीं करता है और नया मोटर भी साउंड नहीं करता है, पर ये मोटर रोटेट हो रहा है। ठीक है, अभी इसमें प्रॉब्लम ऐसा है कि जब मोटर लगा देते हैं तब इंडोर काफ़ी ज़्यादा नॉइस मेक करता है। नॉइस मेक करने का रीज़न, जैसे टेक्नीशियन ने ये भी चेक किया है कि ब्लोअर की जो बुशेस होते हैं वो भी अच्छे हैं क्या, वो भी अच्छे हैं। जब पीसीबी टर्न ऑफ कर देते हैं उसी के बाद में इमीडिएट वो नॉइस वहाँ से चले जाता है, पर ब्लोअर उसके बाद भी कुछ समय तक के वहाँ पे रोटेट होते रहता है, पर रोटेट होने के समय में भी वहाँ पे नॉइस नहीं आता है। जब पीसीबी स्टार्ट करते हैं तभी ये नॉइस मेक करना स्टार्ट करता है इंडोर यूनिट। तो सबसे पहले ये हम चेक कर लेंगे। इसमें जैसे ये पीजी फीडबैक मोटर है, पीजी फीडबैक मोटर है तो इसमें अभी जैसे सप्लाई मिल पा रहा है तो इसलिए हमारी मोटर रोटेट हो रही है। पर मोटर रोटेट हो रही है तो हमें इसमें ये भी चेक कर लेना है एक बार कि जो हमारा कैपेसिटर लगा हुआ है ये कैपेसिटर भी ओके है या नहीं है। कभी कभी ये कैपेसिटर वीक होने के वजह से भी जब इसे हम लोड देते हैं उस समय हमारा इंडोर का जो ब्लोअर है ये साउंड मेक करता है। तो इसमें हम ये भी चेक करेंगे इसका कैपेसिटर ओके या नहीं है। इसके पहले अभी मैं आपको ये भी चेक करके दिखा देता हूँ। जैसे फीडबैक मोटर है तो इसमें फीडबैक आते हैं तो जैसे इसे मैं डीसी मोड पर डाल देता हूँ। डीसी मोड पर डालने के बाद में जैसे मैं ब्लैक पे एक प्रोब रखता हूँ, हमारा निगेटिव प्रोब, ये ग्राउंड है हमारा। उसके बाद में हमारा जो ब्राउन है ये हमारा वीसीसी है। वीसीसी पे चेक कर लेंगे 5 वोल्ट्स हमें इसमें मिल रहे हैं। अभी हमें ये भी चेक करना है वी आउट पे हमें कितने वोल्टेज मिल रहे हैं। वी आउट पे भी इस पर हमें वोल्टेज मिल रहे हैं 2.6 इसमें वी आउट वोल्टेज मिल रहा है, मतलब इसमें से फीडबैक हमें मिल रहा है प्रॉपर। अभी फीडबैक मिल रहा है, सब प्रॉपर चल रहा है, पर ये मोटर लगाने के बाद में ही साउंड करती है। तो इसका हम ये कैपेसिटर भी एक बार चेक कर लेते हैं, कैपेसिटर ओके है या नहीं है। कैपेसिटेंस मोड पे डाल दिया मीटर को, इसकी वैल्यू चेक कर लेंगे कैपेसिटर की हम। इसमें वैल्यू नहीं दिखा रहा है कैपेसिटर की, इसे निकाल लेते हैं इसमें से। इसमें से हमने कैपेसिटर निकाल लिया है। कैपेसिटर की वैल्यू चेक कर लेंगे हम। पॉइंट 6 माइक्रोफैराड दिखा रहा है सिर्फ ये, और इससे 1.5 माइक्रोफैराड का कैपेसिटर लगता है, मतलब हमारा कैपेसिटर ये ख़राब है। तो इसके रिप्लेस में हम ये नया कैपेसिटर इसमें चेंज कर देंगे। कैपेसिटर इसमें हम लगा देते हैं।
अभी पीसीबी को फिर से स्टार्ट करते हैं। अभी जैसे हमने इसमें कैपेसिटर लगा दिया है और इसमें जैसे सप्लाई दे दिया है, मोटर की स्पीड भी इसमें बढ़ चुकी है और ये मोटर भी काफ़ी स्मूथ चल रही है इसमें। तो इस तरह हमने जो इसमें प्रॉब्लम देखा है, ये हमने मोटर का प्रॉब्लम देखा है। धन्यवाद। अगर आप आपका ड्रीम जॉब ढूंढ रहे हैं तो आप हमारे साथ में होम अप्लायंसेस रिपेयर टेक्नीशियन पार्टनर बनकर के काम कर सकते हैं। और ब्रदर टेक्निकल इंस्टीट्यूट आपको स्किल सीखने का मौका देता है और उसी के साथ साथ काम करने का भी अवसर आपको प्राप्त कराता है। हमारे इंस्टीट्यूट के माध्यम से आपको हम 100% जॉब गारंटी देते हैं। इसके संदर्भ में अगर आपको डिटेल जानकारी हमसे चाहिए तो आप व्हाट्सएप के जरिए हमसे इसकी डिटेल जानकारी ले सकते हैं। तो आइए हमारे साथ जुड़िए, सीखने का मौका प्राप्त कीजिए और कमाने का भी मौका प्राप्त कीजिए। धन्यवाद। ब्रदर्स टेक्निकल इंस्टीट्यूट से मैं देवेश खाड़े। हमारे इंस्टीट्यूट में होम अप्लायंसेस रिपेयरिंग एंड मेंटेनेंस का ट्रेनिंग कोर्स हमारे यहाँ पे कंडक्ट किया जाता है, जिसमें एसी, फ्रिज, वॉशिंग मशीन, ओवन, चिमनी, गीज़र, वाटर प्यूरीफायर और गैस स्टोव, इसका रिपेयरिंग एंड मेंटेनेंस का कोर्स हम कंडक्ट करते हैं। वैसे ही हमारे इंस्टीट्यूट में होम अप्लायंसेस में लगने वाली पीसीबीज, मतलब एसी की पीसीबी, फ्रिज की पीसीबी, वॉशिंग मशीन की पीसीबी, ओवन की पीसीबी, चिमनी की पीसीबी और इंडक्शन की पीसीबी कैसे रिपेयर किया जाता है, हमारे इंस्टीट्यूट में इसका भी ट्रेनिंग कोर्स हम कंडक्ट करते हैं।